दोस्तों स्वागत है आपका टेक रमेश चैनल में। तो आज हम बात करने वाले हैं, अगर तुम्हारे फ़ोन का भी साउंड कम हो गया है, तुम्हारे फ़ोन की आवाज़ कम हो गई और आप सोच रहे हैं कि हम उसको चेंज करवा लें, तो भाई चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं है। फ़ोन में ही एक ऐसी सेटिंग्स होती है जिससे आप अपने फ़ोन की आवाज़ बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको खोलना है सेटिंग्स खोलने के बाद में आपको नीचे आना है यहाँ पर साउंड वाइब्रेशन पर आकर के आपको यहाँ पर करना क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ को आना है। धीरे धीरे नीचे की तरफ को स्क्रॉल करते रहें। स्क्रॉल करने के बाद में आपको आना है इस वाली ऑप्शन पर, साउंड क्वालिटी इफेक्ट। ठीक है, इस पर हम करते हैं क्लिक। इस पर क्लिक कर दिया। अब हमको आना है यहाँ पर किस पर आने हैं, ये तो है एक ऑडियो सुपर रेजोल्यूशन, तो आपको इस पर नहीं आना है। लिसनिंग एक्सपीरियंस कस्टमाइज, इस पर भी नहीं आना है आपको आना है नीचे की तरफ को सुपर ऑडियो। तो सुपर ऑडियो पर हम करते हैं क्लिक। 1 2 तीसरे नंबर पर आना है आपको सुपर ऑडियो पर। ठीक है, ये हमने कर दिया क्लिक। अभी तुम्हारे में यहाँ पर सेट होगा म्यूजिक पर, लास्ट में सबसे नीचे लास्ट में सेट होगा। तो आपको यहाँ पर नहीं रखना है, आपको करना है स्मार्ट ऑटोमेटिकली रेजोल्यूशन, इस पर होता है रिकॉर्डिंग, इस पर करना है आपको। ठीक है, ऑटोमेटिकली पर चलो हम करते हैं क्लिक। ये हमने क्लिक कर दिया। अब हमको यहाँ से आना है वापस। अभी एक सेटिंग्स और है, उसको करना है हमको। अब आपको आना है यहाँ पर लिस्टिंग एक्सपोरेशंस पे, इस पर आ चुके हम। ठीक है, अब आपको आना है एयर कस्टमाइजेशन। ठीक है, यहाँ पर हमने कर दिया क्लिक। अब आपको यहाँ पर होगा अंडर 30 ईयर ओल्ड, तुम्हारे में ये वाला होगा सेट। ठीक है, पहला वाला। तो आपको करना है लास्ट में 3 वाला, अबाउट 60 ईयर, यहाँ पर कर दें आप। पहले तो यहाँ से करें इसको ओके। ठीक है, अब ये दिखने लगा, ओके कर दिया। तो अब आपको आना है यहाँ पर सेट पर, अबाउट 60 ईयर ओल्ड, तो यहाँ पर कर दें आप क्लिक। और अब आप देखना तुम्हारे फ़ोन की कितनी आवाज़ बढ़ जाएगी। तुम्हारा फ़ोन पहले न्यू था, वैसे ही तुम्हारे फ़ोन की आवाज़ सही हो जाएगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।